हमारे ऊपर आजमाइश आ जाए तो हम परेशान हो जाते हैं और जब भी रब तला की रहमत हमारे ऊपर हुई है ना हम परेशान ही हुए हैं जब भी कोई रहमत रब तला की तरफ से आती है हम परेशान हो जाते हैं और जब कोई नेमत मिल जाए तो हम खुश हो जाते हैं और यह भी हकीकत बात है कि रहमत जो होती है ना उसका हिसाब कोई नहीं होता और जो नेमत होती है उसका हिसाब होता है हम हिसाब किताब देने वाली चीज़ के पीछे बड़ा दौड़ते गए और जो बेहिसाब होती गए उसको हम छोड़ देते हैं जब भी रहमत आई हम मायूस हो गए जब भी रहमत आई हम परेशान हो गए मेहमान ये रब तला की रहमत है जब भी आ जाए तो हम परेशान हो जाते हैं कि यार हालात बड़े ख़राब हैं और मेहमान भी आ गए हैं अब इनका क्या करेंगे तो हजरत सैदना इब्राहीम सलात वाम आपकी सीरत तय्यबा का ये पहलू भी उठा के देखें कि आप एक बहुत बड़े मेहमान नवाज भी थे इतना बड़े मेहमान नवाज़ थे कि जब शहर में भूख आती तो लोग कबीले के कबीले बना के टोलियाँ बना बना के हज़र सैदना इब्राहीम अलात वाम के दस्तर खान पर आते और वहाँ से खाना खाते थे लेकिन एक वक्त ऐसा आया कि क़़त था जहाँ पर आप पनाह गुजी थे वहाँ पर कहत आ गया और लोग जो थे उनका ज़हन था उनका ये ईमान और अकीदा था कि इब्राहीम अलह सलात सलाम के पास जाते हैं इन वो हमें कुछ ना कुछ खिलाएंगे तो जब इतना सारे बंदे आपके दस्तरखान पे पहुंचे, पहुँचे तो जब आपने देखा कि बंदे बहुत आ गए अनाज खत्म गए और शहर में कहत पड़ा हुआ है तो आप परेशान नहीं हुए आपने उनको ये नहीं बोला कि मेरे पास कुछ नहीं है चले जाओ बल्कि आपने उनको वेलकम किया खुशी के साथ उनको दस्तर खान पर बिठाया और इस दिल में ये बात थी कि इनको मैंने नहीं खिलाना ये रब तला की मर्जी से आए हैं ये रब तला के भेजे हुए मेहमान हैं और रब तला ही इनके लिए असबा पैदा फरमाएगा इब्राहिम का इसमें कोई हाथ नहीं है तो जब हमारे पास भी मेहमान आ जाए तो हमारी भी जो है ना सोच ये होनी चाहिए कि मेहमान रब तला की तरफ़ से आया है और जो मेहमान आता है वो अपना नसीब साथ लेके आता है हम तो हजरत किसी को खिलाने वाले नहीं हैं अगर हम खिलाने वाले होते ना हजरत आज जिंदा भी कोई ना होता ये रब तला खिलाता है हम सिर्फ वसीला बन जाते हैं हम ख़र्चा कर दें तो हम बाद में परेशान होकर बैठ जाते हैं यार मेरा इतना ख़र्चा हो गया नहीं वो अपना नसीब लेके आया था उसके आने से पहले रब ताला ने उसका नसीब भेजा था तेरे पास कि मेहमान आने लगा है उसको अच्छे तरीके से बिठाना और उसकी मेहमान नवाजी करना तो ये भी अपने अंदर एक क़ पैदा करें कि मेहमान नवाजी किया करें मेहमान जब भी आए उसको खंदा पेशानी के साथ मिलें हंसते हुए मिलें बजाय इसके क्या परेशान हो जाए नहीं हंसते उसको राते हुए मिलें कि मेरे घर रब तला की तरफ़ से रहमत आई है और इसके बदला में रब तला मेरे ऊपर करम नवाज़ी भी बहुत फरमाएगा तो खुश होना चाहिए तो आप, आप भी परेशान नहीं हुए घर में कुछ नहीं था तो आपकी बीवी ने आपको बुलाया क्या इब्राहिम सलात वसलम मेहमान बहुत आ गए हैं मेहमान बहुत आ गए हैं घर में अनाज कोई नहीं है अब क्या करें तो आपने अपने कुछ वज़ीरों को भेजा गुलामों को भेजा कि ऊँट तैयार करके जाओ मिस्र में मेरा एक दोस्त है उसके पास गल्ला बहुत ज़्यादा होता है उसको मेरा नाम कहना और वहाँ से अनाज ले आओ जब आपके गुलाम वहाँ पर पहुँचे और जाकर आपका नाम लिया और पैगाम दिया तो वो जो आपका दोस्त था वो कहने लगा कि पहले कभी आपने मेरे तक कोई ऐसा पैगाम नहीं पहुँचवाया और मेरे पास गला मौजूद था यहाँ पर भी कहत पड़ा है। और एक दिन पहले मैंने सारा का सारा जो है वो तकसीम कर दिया एक दिन पहले आधा नहीं एक हिस्सा नहीं तीन हिस्से नहीं सारा तकसीम कर दिया और हजरत जी आज अगर हमारे मुल्क पाकिस्तान में किसी चीज़ की किल्लत हो जाए और जिसके पास वो चीज़ मौजूद हो वो क्या करता है बांटता है नहीं उसको संभाल लेता है कि इसका रेट बढ़ जाए उसको संभाल लेता है कि भाई मेरे बच्चे मैं किसी और को क्यों दू लेकिन वहाँ पर ये नहीं था आपके दोस्त ने बोला एक दिन पहले मैंने सारा का सारा तकसीम कर दिया अब मेरे पास कुछ नहीं है तो वो जो आपके गुलाम थे वो वहाँ से वापस ख़ाली हाथ लौटे और हजरत हज़र सैदन इब्राहीम सलात सलाम के घर की दीवारें जो थी वो छोटी सी थी मतलब बाहर से आने वाला बंदा नज़र आता था मुकम्मल नज़र आता था तो आपके गुलाम जब वापस आए और दिल में ये ख्याल आया कि ये भूखे प्यासे बंदे जो इस उम्मीद पे बैठे हुए हैं कि हज़र सैदन इब्राहीम अली सलात सलाम के गुलाम गए हैं कुछ ना कुछ ले कर आएँगे हम तो खाली हाथ जा रहे हैं जब वो खाली बोरियाँ देखेंगे खाली ऊँट देखेंगे तो उनकी उम्मीद टूट जाएगी उनका दिल दुखेगा लिहाजा ऐसा करते हैं कि इन बोरियों में ना रेत भर लेते हैं वो देखेंगे कि अनाज लेके आए हैं और हज़र सैदन इब्राहीम सलात व सलाम को सारा माजरा सुना देंगे और आप ख़ुद ही इनको तसली देंगे इनको संभाल लेंगे तो आप जितना भी ग़ुलाम थे आपके उन्होंने उन तोड़ों में रेत भरी और उनके सामने से लेके जा रहे हैं और वो बड़े खुश हो गए कि आज खाना पेट भर के खाएंगे हम तो जब आपके ग़ुलाम आपके पास गए तो आप आराम फरमा थे आपने वो बोरियाँ रख दी और चले गए कि जब आप उठेंगे फिर आपको सारी सूरत हाल बताएंगे तो वो बोरियाँ रख के वापस गए इधर आपकी जो बीवी थी दोनों बीवियाँ मौजूद थी उन्होंने जब बोरियों का मुँह खोला तोड़े का मुँह खोला तो खुशबूदार गंदम और ऐसे खूबसूरत दाने वो बयान करती हैं कि आज तक हमने ऐसे खूबसूरत गंदम के दाने देखे ही नहीं थे और जब हमने उनको खोला और ऐसी खुशबू थी कि दूर दूर तक फैल गई हमने उसको चक्की में पीसा आटा बनाया इतना खुशबू थी कि हम खुद दीवानी हो गई कि ये खुशबू आज तक हमने सूँगी नहीं तो हज़र सैद इब्राहीम सलातम जब बेदार हुए तो आपने पूछा कि बताएँ वो गल्ला आया वहाँ से आपकी जो बीवियाँ थी वो कहने लगी कि आपका जो दोस्त है ना मिसर का उसने जो गला भेजा है जो गंदम भेजी है माशाल्लाह इतना ख़ूबसूरत है और इतना उसमें खुशबू है कि आज तक ऐसी खुशबू हमने सूँगी नहीं थी आज तक ऐसा गंदम का खूबसूरत दाना हमने देखा नहीं था आपका मिस्र का जो दोस्त है ना माशाल्लाह बड़ा ही सखी है और बड़ा ही अच्छा है आपने फरमाया नहीं ये मेरे मिसर के दोस्त ने नहीं भेजी बल्कि ये मेरे अरश के दोस्त ने भेजे गए ये रब ताला ने भेजी गए ये किसी और ने नहीं भेजी तो उनका यकीन कामिल था इस बात पे, लेकिन हमारा नहीं है हम जब परेशान हो जाएँ तो फिर हम परेशानी को लेकर बैठ जाते हैं और ऐसे उसमें मगन हो जाते हैं ऐसे उसमें हम परेशान हो जाते हैं कि हम सब कुछ भूल जाते हैं नमाज़ भी गई कुरान भी गया मस्जिद में आना भी गया सब कुछ गया हती कि यहाँ तक होता है कि जब हमारे पास पैसा ना ना हो जब परेशान हो जाए तो ये भी सुनने को मिलता है कि भाई इसको बात ना करना यह डिप्रेशन का मरीज हो गया है, ये परेशानी की हालत में देखता नहीं है किसी को यार सब को छोड़ दे तो कुरान मजीद में जो तलीमत हैं उस पर अमल कर दो तो मेहमान नवाजी और रब तला के रास्ते में खर्च करना ये भी हज़रत सैदा इब्राहीम सलातम की प्यारी सन्नतें हैं जहाँ पर कुर्बानी हम इतना ख़ुशी के साथ करते गए इतना जोश व ख़रोश के साथ करते गए वहाँ पर आपकी सुन्नतें ये भी हैं कि मेहमान नवाजी होनी चाहिए आजमाइश आ जाए तो उस पर साबित क़दम रहना चाहिए